हेलो दोस्तों, ठंड के सीज़न में अगर आपको खांसी है, खांसी के साथ साथ आपकी छाती में बहुत ही ज़्यादा बलगम है, गले में सूजन है और बलगम बाहर करने में आपको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो रही है, साथ ही बच्चों में अगर घड़-घड़ की आवाज़ आती है खांसी के वजह से, तो उस कंडीशन में वीज़ल मिक्सचर का जो कफ सिरप है इस कफ सिरप को आप ले सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी और इफ़ेक्टिव कफ सिरप है, इसमें कोई सेडेटिव नहीं है और इस मेडिसिन को, इस कफ सिरप को मैंने बहुत सारे पेशेंट्स पे इस्तेमाल किया है और इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं। तो दोस्तों, आप भी इस कफ सिरप का यूज़ करके इसका रिज़ल्ट देख सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।